कंटिन्यूस टर्न ले रहा हूँ मैं। मज़ा आता है ऐसे टर्न वाले रास्ते में ड्राइविंग करने का। हाँ, ये हुई ना बात, ये एक प्रो ड्राइविंग। अगर आपको भी इसी तरह के गेम्स को अपने मोबाइल में खेलना है तो आज मैं पूरा प्रोसेस बताता हूँ कि कैसे खेले। उसके लिए आपको मेरी प्रोफाइल में जाना है, वहाँ आपको ये वेबसाइट में जाना है, वहाँ आपको ढेर सारे गेम्स मिलेंगे। जो भी आपको पसंद आए वो खेल लीजिएगा। धन्यवाद।